أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حاضرین آج جو مجلس بیٹھی گئی ہے وہ ایک خاص عبادت کے سیکھنے اور اس کے سمجھنے کے لیے بٹھائی گئی ہے ہم اللہ تعالیٰ سے توفیق مانتے ہیں کہ وہ ہم کو اس عبادت کو سمجھنے اور اس کے مسائل کو ازبر کرنے کی توفیق نصیب کرے اور ہم میں جن لوگوں نے حج کا ارادہ کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے اس حج کو حج مبرور بنائے محترم حاضرین مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ عمرہ کے مسائل ہیں ویسے ہم لوگ جو ہندوستان سے حج کے لیے جاتے ہیں وہ حج تمتع کرتے ہیں حج تمتع کا مطلب یہ ہے کہ ایک حاجی اپنے ملک سے حج کے لیے نکلے سب سے پہلے مکہ پہنچ کر عمرہ کر لے اور پھر حلال ہو جائے پھر اس کے بعد جب حج کے ایام 8 ذوالحجہ سے شروع ہوں گے پھر حج کا احرام باندھ کر حج میں داخل ہو جائے تو مستقل دو عبادتیں ہوئیں ایک حج کی عمرہ کی مستقل عبادت ہوئی پھر اس کے بعد حج کی مستقل عبادت ہوئی اور یہی حج کی یہ قسم سب سے افضل قسم ہے اور اس میں حاجی کی بڑی سہولتیں ہیں کہ یہاں سے جا کر وہ عمرہ کر کے حلال ہو جاتا ہے پھر آرام سے ایک دو دن گزار کر پھر حج کے لیے تیاری شروع کر دیتا ہے حج کے تعلق سے تو ہمارے فاضل مقرر انشاءاللہ مغرب کے بعد تفصیلاً بتائیں گے اور آپ نے حج اور عمرے کی فضیلتیں اور اس کی حکمتیں اور آداب فاضل مقررین سے آپ نے سنا اب میں آپ کے سامنے عمرے کے مسائل بیان کرنے جا رہا ہوں عمرہ جو حج کے ساتھ منسلک ہے تو یہاں سے نکلتے ہوئے ہم اسی عمرے کی نیت سے حج کی نیت تو دل میں رہتی ہی ہے لیکن ہم یہاں سے جب جاتے ہیں تو عمرہ ادا کرتے ہیں عمرہ چار عبادتوں پر مشتمل ہے عمرہ چار عبادتوں پر مشتمل ہے سب سے پہلی عبادت ہے احرام باندھنا اور دوسری عبادت ہے مکہ پہنچ کر طواف کرنا اور تیسری عبادت ہے طواف کے بعد صفا مروہ کے درمیان سعی کرنا اور چوتھی عبادت ہے سر کے بال نکالنا یا مکمل سر مونڈ لینا تو یہ چار عبادتوں کا نام عمرہ ہے یہ کام اگر کر لیتے ہیں تو عمرے سے آپ فارغ ہو گئے تو سب سے پہلا مسئلہ اور سب سے پہلی عبادت میں احرام کے متعلق آپ کے سامنے مسائل بیان کر رہا ہوں دیکھیں یہاں سے جاتے ہوئے اگر سیدھا سفر مدینہ کا ہو تو ہم عام لباس میں تو یہاں سے چلے جاتے ہیں اور مدینہ ائرپورٹ پہنچ کر اپنے اپنے ہوٹل میں چلے جاتے ہیں لیکن اگر ہمارا سفر سیدھا جدہ ہو اور جدہ پہنچ کر ہمیں مکہ پہنچنا ہو تو ہم کو احرام کی تیاری یہیں کر لینی ہے کیا آپ اپنے ہی گھر پہ غسل کر لے اور یہ غسل احرام کے لیے مستحب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احرام کے لیے غسل کیا تھا اور ان عورتوں کے لیے بھی غسل مستحب ہے جو عذر شرعی میں لاحق ہوں تو سب سے پہلے غسل کر لے یہ احرام کے لیے مستحب ہے پھر اس کے بعد مرد کے لیے
یہ مستحب ہے کہ وہ جسم میں خوشبو لگائیں. عطر جسم میں لگا سکتا ہے, احرام کے کپڑوں میں نہیں. جیسے پاؤڈر کا استعمال ہو یا کوئی عطر کا استعمال ہو تو جسم میں لگا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد مرد کے لیے مستحب ہے کہ دو کپڑے, جو ایک ازار یا لنگی کی شکل ہو اور دوسرا کپڑا چادر کی شکل ہو. جیسا آپ نے احرام کا کپڑا دیکھا ہوگا اور آپ نے کئی لوگوں کو احرام کے کپڑے میں دیکھے بھی ہوں گے, تو اس طور پر ایک ازار کی شکل کے طور پر باندھ لے اور دوسرا چادر کے طور پر اوپر رکھ لے. البتہ عورتوں کے احرام کے لباس کیا ہیں, دیکھیے جہاں تک عورتوں کے احرام کا لباس ہے, اس سلسلے میں کوئی روایت یا کوئی حدیث نہیں ہے کہ کوئی خاص کپڑا یا کوئی خاص شکل کے لباس ہے. اپنے جو بھی وہ کپڑا پہننا چاہے پہن لے اور اس کے اوپر وہ برقع پہنتی ہیں. بس یہ ہے کہ زیادہ رنگیلے اور زیادہ دلکش یا زیادہ جو ہے خوشنما نہ ہو, سادہ لباس ہو اور اوپر برقعے پہن لے. البتہ یہ ہے کہ دونوں ہاتھ کھلے رکھیں گے, گلوزز نہیں پہنیں گے, دونوں ہاتھ کھلے رکھیں گے اور چہرہ وہ بھی کھلا رہے گا بشرطے کہ غیر مردوں کی موجودگی نہ ہو. اور اگر غیر مردوں کی موجودگی ہو یا وہاں سے گزرنا ہو اور مردوں کے پاس سے, تو سر کے کپڑے سے, سر کی اوڑھنی سے چہرے کو چھپا لیں. آپ بعض لوگوں کو دیکھیں گے, بعض عورتیں ایک ہیٹ جیسے پہن لیتی ہیں تاکہ سر کا جو کپڑا ہے وہ اوڑھنی ہے وہ چہرے کو نہ لگے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, ایسی کوئی پابندی نہیں ہے. چہرے کو وہ کپڑا لگ سکتا ہے, وہ اوڑھنی لگ سکتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ عورت کے احرام کوئی خاص نہیں ہے, کوئی خاص کلر کے بھی نہیں ہیں, معمول کے جو کپڑے پہنتے وہی پہن لے. البتہ یہ ہے کہ دونوں ہاتھ کھلے رکھیں, گلوزز نہ پہنیں اور چہرہ صرف کھلا رکھیں, نوز پیس نہ پہنیں. جس کو ہم کہتے ہیں نوز پیس کہتے ہیں, وہ نہ پہنیں. بلکہ غیر مردوں کی موجودگی ہو یا باہر نکلنا ہو تو سر کے کپڑے سے, سر کی اوڑھنی سے چہرہ ڈھانک لیں. بس یہی ان کا احرام ہے. اور جہاں تک خوشبو لگانے کی بات ہے, عورتوں کو ہمیشہ ہی باہر نکلتے ہوئے جہاں مردوں کا گزر ہو وہاں خوشبو لگانا منع ہے. تو صرف مردوں کے لیے ہے کہ وہ جسم میں خوشبو لگا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد نماز احرام کی کوئی خاص نماز نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس ذوالحلیفہ پہنچے تھے تو وہاں ظہر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھی, اس کے بعد آپ نے احرام باندھا تھا. تو احرام کی کوئی خاص نماز نہیں ہے, جیسا کہ لوگ ادا کرتے ہیں کہ پہلے وہ دو رکعت پڑھتے ہیں, ایسی کوئی نماز نہیں ہے. فرض نماز کے بعد احرام باندھ لیتے ہیں تو کافی ہے. اتنا سننے کے بعد آپ یہ نہ سمجھیں کہ ابھی احرام میں داخل ہوئے, ابھی آپ نے ابھی احرام میں داخل نہیں ہوئے ہیں. جب تک کہ آپ نیت نہ کر لیں تو آپ صرف تیاری میں ہیں. یہ سب کام آپ اپنے گھر پہ یہاں رہتے ہوئے یہ کام کر لیں گے. اس کے بعد یہاں سے ایئرپورٹ جائیں گے, ایئرپورٹ میں آپ جا کر وہاں سے فلائٹ میں سوار ہوں گے. پھر اس کے بعد یہ فلائٹ اڑ کر جدہ کے قریب پہنچے گی. ہماری جو میقات ہے وہ یا ریاض یا یلملم کی پہاڑیاں ہیں, یا ریاض کے قریب ایک میقات ہے. وہاں سے گزرتے گزرتے اعلان ہوگا کہ ہم میقات سے گزر رہے ہیں, یا آپ کو گوگل سے وہاں بتایا بھی جاتا ہے کہ ہماری فلائٹ کدھر ہے, کتنی دوری پر ہے میقات. تو وہاں جب پہنچے گے قریب تو وہاں آپ کو لبیک اللہم عمرتن کہہ کر عمرے کی نیت کرنی ہے. لبیک اللہم عمرتن, یہ آپ کو کہہ کر آپ کو لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک کہتے رہنا چاہیے, گویا آپ مکمل احرام میں داخل ہو گئے. مکمل احرام میں داخل ہونے کے بعد کچھ چیزیں منع ہوتی ہیں. مردوں کو یہ ہے کہ سر ڈھانک نہیں سکتے, سر میں ٹوپی نہیں پہن سکتے, یا کوئی چیز کے ذریعے سر کو نہیں ڈھانک سکتے, ناخن نہیں نکال سکتے, بال نہیں نکال سکتے, فحش باتیں کسی سے نہ کر سکتے. تو یہ سب کچھ پابندیاں ہوتی ہیں یہ احرام کی نیت کرنے کے بعد.
अहराम की नियत करने के बाद। तो गोया आप यहाँ बेंगलोर में अहराम बांधा आपने और उसी हालत में आप फ्लाइट में भी बैठे हैं, तो आपको यहाँ नियत करने की या लब्बैक पुकारने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ जोश में लोग यहाँ से बसों में बिठा कर सबको उनको सेंड ऑफ करते हुए जो है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहना शुरू कर देते हैं। तो नियत आपको यहाँ करनी नहीं है, लब्बैक कहना गोया नियत के बराबर है। तो आप नॉर्मल रहें, सादा रहें, आप नियत ना करें। नियत आपको करनी है फ्लाइट में बैठने के बाद। हाँ, अगर आपको डर हो कि रात में वो मिकात कब आएगी, कौन बताएंगे, पता नहीं है, या हम उस वक्त सोए रहेंगे, तो ऐसी सूरत में फ़्लाइट में बैठने के बाद ही नियत कर लीजिए। तो जल्दी करके आप एयरपोर्ट ही में, इंडिया ही में हैं, आप नियत कर लेते हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि नियत करने के बाद वो सारी पाबंदियाँ शुरू हो जाती हैं जो अहराम की हालत में होती हैं। तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक जब आप पढ़ते हैं वहीं से शुरू कर दें। और साहबे किराम इतना ज़ोर ज़ोर से पढ़ा करते थे कि हदीस में आता है कि मदीने से निकल कर आपने ज़ुल्हुलैफ़ा पहुँचा, वहाँ आपने नियत की, फिर आगे चले रौहा नामी मकाम पर पहुँचे ही थे कि उनकी आवाज़ें बैठ गई। तो ज़ोर ज़ोर से पढ़ना चाहिए। फ़्लाइट में तो आप उतना ज़ोर से नहीं पढ़ सकते, लेकिन वहाँ से फिर उतरेंगे जद्दा एयरपोर्ट, वहाँ भी आपको पढ़ते रहना चाहिए, खामोश नहीं रहना चाहिए। औरतें भी पढ़ती रहें, अपनी धीमी आवाज़ में पढ़ती रहे ताकि आवाज़ दूसरों को ना पहुँचे, क्योंकि करीब करीब लोग गैर मर्द भी रहते हैं। तो ये उनका अहराम है। तो सबसे पहली इबादत जो हमने ज़िक्र किया कि उम्रे के चार काम हैं, एक काम अहराम, दूसरा काम तवाफ़ करना, तीसरा काम सही करना और चौथा काम सर के बाल निकालना। तो पहला काम अहराम है। मुझे लगता है कि चंद लोग यहाँ से हज पे जाने वाले हैं जी, खुश नसीब लोग हैं। कौन कौन हैं ज़रा हाथ उठा सकते हैं? माशाल्लाह, अल्लाह ताला तौफीक नसीब करे और मसाइल हज सीखने की और उसको समझने की तौफीक नसीब करे। इसमें अगर किसी को डाउट हो या कोई चीज़ क्लियर करना चाहते हो तो पूछ सकते हैं जी। उनका एक सवाल है कि अहराम के कपड़े की कोई ये लिमिट है क्या, कितनी होनी चाहिए? इतना होना चाहिए कि आपका जिस्म ढक सके। वैसे अहराम के कपड़े जो है बने हुए मिलते हैं, वही काफ़ी हैं। तो इतना हो कि आपका ये ऊपर का हिस्सा बंद हो सके, यही उसकी लिमिट है जी। दरमियान में भी किसी कोई सवाल आए तो पूछ सकते हैं। तो ये पहला जी, जी अच्छा, उनका एक सवाल है कि क्या अहराम के लिए वज़ू है? नहीं, अहराम के लिए नमाज ही नहीं है तो वज़ू भी नहीं है। हाँ, अगर आप नमाज़ पढ़ने के लिए वज़ू करते हैं, कोई नमाज़ चल रही हो या रही हो तो आपको वज़ू करना है, वरना अहराम के लिए वज़ू नहीं है जी। जी जी कब? उनका एक सवाल ये है कि हम हज पे जा रहे हैं और उम्रा करने के बाद सर के बाल निकालना है, वही हम बताएंगे। वो चौथा काम है उम्रे के, जो चार काम हैं उसमें चौथा काम सर के बाल निकालना या जो है सर मूंढना है, उसकी तफसील मैं बताऊंगा इंशाल्लाह, उसकी तफसील बताऊंगा इंशाल्लाह मैं जी। अभी तो मैं अहराम के मसाइल बया था, उसमें किसी को डाउट हो सवाल ये है कि लेडीज़ के लिए हाथ, मैंने कहा कि दोनों हाथ खुले रखें और चेहरा खुला रखें, लेकिन पैर का मसला, पैर अगर नमाज की हालत हो तो पैर बंद रखना चाहिए, कोई सॉक्स वगैरह पहन लाना चाहिए, और अगर नमाज नहीं है तो आप ऐसे आम नॉर्मल जैसे ही रह सकते हैं जी। जी तो ठीक है, ये अहराम के मसाइल हैं जी। उनका सवाल ये है कि हम तो फ़्लाइट से जाने वालों की बात कर रहे थे, और वो लोग जो मदीना पहुंचकर मदीने से डायरेक्ट मक्का पहुंचते हैं, उनके लिए क्या तरीक़ा है? उनके लिए यही है कि आपको वहां जाकर मदीने में पहुंचेंगे, वहां से होटल में रहेंगे, फिर उस दिन ऐलान होगा
कि आप यहाँ से जो है उम्रे के लिए निकलना है, तो वहीं आपको होटल में नहा धोकर एहराम के कपड़े पहन लेना चाहिए। और अगर वहाँ सहूलत ना हो तो आगे 5-6 किलोमीटर पर ज़ुलहुलैफ़ा नामी मकाम है, जहाँ नबी करीम सल्लम ने एहराम बांधा था। वहाँ भी बड़े बड़े हज़ारों हमाम हैं वहाँ पे, वहाँ भी जाकर नहा धोकर जैसे मद बताया है वहाँ एहराम बांध कर वही नियत कर लेंगे। तो अगर आप होटल ही में एहराम बांध लेते हैं तो नियत आकर करेंगे ज़ुलहुलैफ़ा के मकाम पर, तो वहाँ बस ज़रूर ले जाते हैं, फिर वहीं से उम्रे के लिए निकलते हैं। जी, सवाल ये है कि ज़ुलहुलैफ़ा के मकाम पर 2 रकात नमाज़ पढ़ना ऐसी कोई बात नहीं है, एहराम के मसाइल में तो नहीं है। अलबत्ता वहाँ एक वादी अकीक है, उस ताल्लुक़ से यह है कि वहाँ 2 रकात नमाज़ पढ़ना वो एहराम के गर्ज़ से नहीं है, नबी करीम सल्लम ने वहाँ नमाज़ पढ़ा है उस गर्ज़ से। जी जी, सॉक्स मर्दों को सॉक्स नहीं पहनना चाहिए, खुले रखना चाहिए। फिर उसके बाद जब वहाँ यहाँ से जाकर जब एहराम पहली बात हो गई, फिर उसके बाद दूसरा काम आपको मक्का पहुँच कर वहाँ आपको होटल देंगे, वहाँ रहेंगे, हो सकता थके हुए होंगे आप उसी हालत में सो भी सकते हैं। दूसरी बात आपको तवाफ़ करना है। तवाफ़ ये दूसरा काम है, उसके लिए सबसे पहले आप वज़ू कर लें, आप अपने रूम में ही रहकर या मस्जिद हराम पहुँच कर वज़ू कर लें, क्योंकि तवाफ़ के लिए वज़ू भी ज़रूरी है। वज़ू करने के बाद आपको काबतुल्लाह के अंदर दाखिल होना है, जिस तरह हर मस्जिद में दाखिल होते हैं, मस्जिद की दुआ पढ़ते हैं वैसे ही पढ़ के अंदर जाएंगे, और सीधे जब जाएंगे तो काबतुल्लाह आपको नज़र आएगा। बाद लोग कहते हैं कि काबतुल्लाह पर जब पहली नज़र पड़ती है तो ये पलके भी नहीं दबाना, ये तो इम्पॉसिबल चीज़ है ये कि इंसान की पलकें तो दबती रहती हैं, तो ऐसी कोई इबादत नहीं है। और दोनों हाथों को उठाना, गरचे मरफू रिवायत तो नहीं है, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से साबित है, उठाना चाहे उठा सकते हैं। और क्या पढ़ना चाहिए उस वक्त, ये भी कोई मरफू रिवायत नहीं है, अलबत्ता उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से साबित है, अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु व मिनकस्सलामु फहय्यना रब्बना बिस्सलाम, ये दुआ हम पढ़ें। और इंसान जब पहली मरतबा देखता है काबतुल्लाह को, उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और एक अजीब खुशी वो महसूस करता है, और उस खुशी में इंसान बाज़ लोग रोने भी लगते हैं, तो वो एक इंसानी कैफियत है, उससे कोई अलग गलत बात नहीं है, लेकिन कोई ख़ास दुआ या किसी ख़ास चीज़ का अहतमाम जो है साबित नहीं है। तो आप वहाँ जाएंगे, फिर उसके बाद काबतुल्लाह के करीब पहुँच कर आपको ये समझे कि 4 कोने हैं, तो ये कोना जो है यहाँ हजर असवद है। हजर असवद तक पहुँचना तो बहुत मुश्किल है, बहुत भीड़ भाड़ रहती है, लोगों को धक्कम देकर उसको अंदर घुसना तो बहुत मुश्किल है, तो इसीलिए जो है करीब पहुँच कर आपको यहाँ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहना ख़त्म कर दें। तवाफ़ शुरू करने से पहले अब तक तो आपको कहते ही रहना चाहिए। उसके बाद मर्दों को चाहिए कि अपना एहराम में जो दाहना कंधा है उसको खुला रखें, कैसे, ये जो अंदर से निकाल के उसके ऊपर डाल लें, बस इसी वक्त करना है। बाद लोग समझते हैं कि सारा एहराम का लिबास ही वैसे ही, ऐसा नहीं है, तो दाहना कंधा खुला रखें। अब जो है तवाफ़ शुरू होने जा रही है, तो वही पहले तो आप वज़ू कर लिए थे, अब जो है तवाफ़ शुरू करने जा रहे हैं। काबतुल्लाह के करीब पहुँच कर हजर असवद के पास आ गए, वहाँ तक ना पहुँचे तो बिस्मिल्लाह कहकर, बिस्मिल्लाह जो है मौकूफ़ रिवायत है, अल्लाहु अकबर कहकर वहाँ से आप तवाफ़ शुरू कर दें। अगर हजर असद को छू सकते हो तो छुएं, बहुत मुश्किल है, ना छू सकते हैं तो हाथ लगाकर हाथ को झूम सकते हैं, वो भी मुश्किल है, तो इशारा कर दें उसके बिल्कुल मुतवाजी होकर, बराबर होकर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर आप जो है ऐसे तवाफ़ शुरू कर दें। आप काबतुल्लाह लेफ्ट साइड में होगा और आप निकल रहे होंगे। और मर्दों को चाहिए कि शुरू के जो 3 चक्कर होते हैं तवाफ़, कुल 7 चक्करों का नाम है, मर्दों को ज़रा तेज़ दौड़ना होता है, जिसको हम रमल कहते हैं। तो यहाँ से फिर ऐसे आए, फिर ऐसे आने के बाद ये जो हिस्सा है उसको रुकन यमानी बोलते हैं। रुकन यमानी को छूना अगर मुमकिन हो तो छूना चाहिए, अगर मुमकिन ना हो तो इशारा नहीं करना चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक का जो हिस्सा है उसको वहाँ रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना
وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ پڑھنا چاہیے. جب آپ حجر اسود تک پہنچ جائیں گے تو آپ کا پہلا چکر مکمل ہوا. پھر اس کے بعد اشارہ کرے, اللہ اکبر کہہ کر اشارہ کرے اس کے قریب ہو کر, پھر اس کے بعد دوسرا چکر شروع کرے. پھر دوسرے چکر میں رکن ایمانی کے پاس اگر موقع ملے تو چھوئیں اس حصے کو, نہ موقع ملے تو اشارہ کیے بغیر آگے بڑھ جائیں اور ربنا آتنا فی الدنیا پڑھتے ہوئے یہاں تک پہنچیں. دوسرا چکر ہوا, پھر اسی طرح تیسرا چکر ہوگا. تیسرا چکر ہونے کے بعد مردوں کو چاہیے کہ معمول کی چال چلیں گے, عورتوں کو دوڑنا نہیں ہے. شروع کے تین چکروں میں بھی دوڑنا نہیں ہے, بس یہ ہے کہ ممکن نہ ہو, اگر مردوں کو بھی دوڑنا ممکن نہ ہو تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, مسنون عبادت ہے. اب بعض لوگوں کو ڈر رہتا ہے کہ مرد دوڑ کے سامنے چلے جائیں اور پیچھے عورتیں رہ جائیں, تو وہ اگر اندیشہ ہو بہت مشکل ہو رہی ہو تو کوئی مشکل نہیں ہے. تو تیسرا چکر مکمل ہوا, اس کے بعد پھر چوتھا ہوگا, پانچواں ہوگا, پھر چھٹواں اور ساتواں ہوگا. ساتواں جب آپ حجر اسود کے قریب پہنچ جائیں گے تو آپ کو اشارہ کر کے اللہ اکبر کہنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کا یہ طواف مکمل ہو گیا. اب آپ کو یہاں سے رکن ایمانی اور حجر اسود کے درمیان تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ پڑھ رہے تھے, تو دوسرے حصوں میں کیا پڑھیں گے؟ اس کے لیے کوئی خاص دعا یا ہر چکر کے لیے کوئی خاص دعا ثابت نہیں ہے. آپ جو بھی چاہیں پڑھ سکتے ہیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, یا قرآن مجید کی تلاوت, جو بھی چاہیں کر سکتے ہیں. اور اگر کسی سے گفتگو کرنا ہو تو گفتگو بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ طواف بھی نمازی کی طرح ہے, لیکن طواف میں گفتگو جائز ہے, نماز میں جائز نہیں ہے. تو گفتگو بھی جائز ہے, اور ساتھ میں رہنے والے ان سے کچھ پوچھ لے کہ ہم کس چکر میں, کبھی ڈاؤٹ ہو جاتا ہے کہ ہم تیسرے میں ہیں یا چوتھے میں ہیں, تو آپ پوچھ کر آپ کنفرم کر سکتے ہیں. کبھی کنفرم نہیں ہو پاتا, دونوں کو ڈاؤٹ ہو جاتا ہے کہ ہم تیسرے میں ہیں چوتھے میں ہیں, تب کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو کوئی نشانی دیکھنا چاہیے کہ ہم تیسرے میں وہاں تھے, چوتھے میں وہ ملے اور دوسرے میں ان سے ملے تھے, پھر بھی مشکل ہو جائے تو جو کم تعداد ہے اس کو آپ یقین کر لیں. تین اور چار میں ڈاؤٹ ہو تو سمجھیں کہ تین ہی کیے ہیں, پھر جو ہے مزید چار چکر آپ کر لیں. تو جیسے ہی آپ جو ہے حجر اسود کے پاس پہنچیں گے تو آپ کا یہ چکر مکمل ہو گیا. اس کے بعد آپ دہنا کھندا مندوں کو چاہیے کہ بند کر دیں. اس کے بعد مقام ابراہیم وہیں قریب میں ہے, وہاں قریب میں یا جہاں جگہ ملے وہاں واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی کہہ کر وہاں جانا چاہیے, اور جا کر وہاں ہم کو دو رکعت پڑھنا چاہیے. پہلی رکعت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اخلاص اور دوسری رکعت میں سورہ کافرون پڑھا, اور بعض روایتوں میں عکس بھی ہے. تو یہ دو رکعت آپ کی ہو گئی. جو کچھ دعا کرنا ہے آپ طواف کے دوران بھی کر سکتے ہیں, اور حجر اسود کے بازو ہی کعبۃ اللہ کا دروازہ ہے. کعبۃ اللہ کے دروازے کے پاس جو حصہ ہے اس کو ملتزم کہتے ہیں. وہاں ہاتھ رکھ کر اپنا چہرہ اپنا سینہ رکھ کر وہاں دعائیں کرنا یہ بھی ثابت ہے. وہ آپ کسی دوسرے تیسرے چکر میں جب آپ کو موقع ملے, یا اگر وہ قریب نہ پہنچے تو وہاں قریب رہ کر بھی دعائیں کر سکتے ہیں. صحابہ کرام کا یہ عمل تھا, ثابت ہے, آپ دعائیں کر سکتے ہیں. تو خیر آپ مقام ابراہیم کے پاس پیچھے جائیں, یا اگر جگہ نہ ملے تو اور پیچھے چلے جائیں, وہاں بھی نہ ملے تو جہاں بھی آپ کو موقع ملے وہاں جا کر دو رکعت آپ کو پڑھنی ہے, جس میں سورہ اخلاص اور سورہ کافرون پڑھیں. اس کے بعد آپ کا یہ طواف مکمل ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد وہیں زمزم کا کنواں رہتا تھا پہلے, ہم بھی دیکھتے تھے 97-98 کی بات ہے, وہاں جو ہے ایک زمزم کا کنواں اندر بیسمنٹ میں رہتا تھا, اور کنواں ہم نے بھی دیکھا آنکھوں سے. اس کے بعد تو اب تو پورا کلیئر ہو گیا, پورا بند ہو گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمزم کے کنویں کے پاس گئے, وہاں آپ نے زمزم پیا, خوب سیر ہو کر پیا, اور کچھ زمزم اپنے سر پر بھی ڈال لیے تھے. تو وہاں جو ہے اس کے بوٹلس لگے ہوئے ہیں, اس کے کین لگے ہوئے ہیں. آپ دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد زمزم پئیں, خوب سیر ہو کر پئیں, کچھ سر پر بھی ڈال لیں. یہ دوسری عبادت آپ کی ہو گئی. اس کے بعد تیسری عبادت ہے سعی. سعی کرنے سے پہلے, ہاں جی بولیے.
उनका एक सवाल ये है कि जब तवाफ़ शुरू करते हैं तो पहले चक्कर में बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर हम तवाफ़ शुरू करेंगे, पहले चक्कर में, दूसरे चक्कर में बिस्मिल्लाह कहने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बिस्मिल्लाह फिर अल्लाहु अकबर कहकर बकिया छः चक्करों में सिर्फ अल्लाहु अकबर कहेंगे। जी सवाल ये है कि पहली रकात में क्या पढ़ना चाहिए, दूसरी रकात में, पहली रकात में सूरह इखलास और दूसरी रकात में, पहली रकात में सूरह तरतीब, पहले काफिरून उसके बाद इखलास, क्योंकि हदीस में दोनों रिवायतें हैं, तो कुरान की जो तरतीब है उससे पहले काफिरून है फिर इखलास है। जी उनका एक बेहतरीन सवाल यह आया कि तवाफ़ के दौरान अगर वज़ू टूट जाए तो क्या करना चाहिए। तवाफ़ के दौरान वज़ू टूट जाए तो आपको फिर जाना है वहाँ वज़ू करके, फिर जहाँ से आपने छोड़ा था वहीं से आपको कंटिन्यू कर लेना चाहिए। जी नहीं नहीं कंटिन्यू कर लेना चाहिए, हाँ हाँ तीसरे चक्कर के बाद हुआ आपको कंटिन्यू कर लेना चाहिए। जी और वैसे जो है वहीं करीब में वज़ू के मकाम भी बनाए गए हैं, जहाँ मताफ़ है, जहाँ तवाफ़ करने की जगह है, आप वहीं जाकर तवाफ़ कर वज़ू करके आ सकते हैं। जी रब्बना आतिना फ़ि दुनिया हसना, सातों चक्करों में रुकन यमानी से लेकर हजर अस्वद के दरमियान जो मकाम है वहाँ पढ़ना चाहिए, बकिया हिस्सों में जो भी दुआ या जो भी अज़कार याद हों वो आपको पढ़ते रहना चाहिए। जी तो ये दूसरी बात हुई तवाफ़ की। उसके बाद है सही, सही करने से पहले मसनून ये है कि आप फिर हजर अस्वद के पास आएँ, नबी करीम सल्लम तो सही करने से पहले हजर अस्वद के पास आए थे, हजर अस्वद को आपने बोसा दिया था, अगर ये मुमकिन हो सके तो आप इस सुन्नत को अदा करें, उसके बाद ना मुमकिन हो तो कोई हरज की बात नहीं, फिर आप सफ़ा की पहाड़ी इधर है और मरवा उधर है, तो सबसे पहले आपको सफ़ा की पहाड़ी के पास जाना है, और नबी करीम सल्लम ने इन इस आयत को पढ़ते हुए वहाँ गुजरे थे, इन्ना सफ़ा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, पूरी आयत, फिर नब्दौ बिमा बदा अल्लाह बिही, हम उसी पहाड़ी के हिस्से से शुरू करते हैं जहाँ अल्लाह ने सबसे पहले सफ़ा का तज़किरा है, तो सफ़ा की पहाड़ी पर चले जाएँ और काबतुल्लाह की तरफ मुँह कर लें। अब जो चूँकि इमारत बढ़ गई है तो काबतुल्लाह नज़र नहीं आता है और बाद फ्लोर में नज़र आता है, क्योंकि सही करने की जो जगह है वो भी जो है ग्राउंड फ्लोर है, फर्स्ट फ्लोर है, सेकेंड फ्लोर है, तो कई मंजिलें हो चुकी हैं, तो सफ़ा की पहाड़ी के करीब जाकर आप क़िबले की तरफ मुँह कर लें, और क़िबले की तरफ मुँह करने के बाद आपको वहाँ अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर तीन मर्तबा करना चाहिए, फिर उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू अंजज़ वअदहू व नसर अब्दहू व हज़म अल अहज़ाब वहदहू, ये दुआ ये ज़िक्र आपको पढ़नी चाहिए, यह आपको याद कर लेने चाहिए, या इंशाल्लाह आपको एक किताब दी जाएगी उसमें यह दुआ मज़कूर है या हज की किताबों में मज़कूर है, तो ये सबसे पहले आपको वहाँ पढ़ना चाहिए, उसके बाद अपने लिए या जो भी आपको मांगना है दुआ करना चाहिए, फिर उसके बाद दूसरी मर्तबा इसी जिक्र को पढ़ना चाहिए, यानी अल्लाहु अकबर तीन मर्तबा, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू अंजज़ वअदहू, फिर उसके बाद अपने लिए दुआएँ करें, उसके बाद फिर तीसरी मर्तबा जिक्र पढ़े, तो तीन मर्तबा जिक्र पढ़ना हुआ और दो मर्तबा दुआ करने का मौका मिला। आप जल्दी ना करें, लोग बाज रहते हैं फटाफट पढ़े और निकलने की कोशिश की, आपको गए ही उसी मकसद से और आपको कोई दूसरा काम तो नहीं है, दूसरी मशगूलियत तो नहीं है, तो आप बिल्कुल ठंडे दिमाग से आसानी के साथ पूरे होशो हवास के साथ बग़ैर किसी जल्दी के आप कीजिए, तो आप ये काम पढ़ लेंगे सफ़ा की पहाड़ी पर, उसके बाद वहाँ से फिर निकलें, निकल कर रब्बि ग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अज़्ज़ुल अकरम, ये दुआ पढ़ना साबित है, या जो भी अज़्कार या दो दुआ याद हो आप पढ़ते हुए चलते हुए निकलें, उसके बाद ग्रीन लाइट्स आएंगे, वहाँ से जहाँ ग्रीन लाइट्स ख़त्म होते हैं वहाँ से वहाँ तक दौड़ना चाहिए, मर्दों को भी दौड़ना, मर्दों को दौड़ना चाहिए हकीकत में, औरतें अगर गैर मर्दों का वजूद ज़्यादा ना हो तो भी दौड़ सकती हैं, लेकिन मुश्किल है क्योंकि मर्द ज़्यादा रहते हैं, तो दौड़ते रहना चाहिए तेज़ी के साथ जितना तेज़ हो सके, क्योंकि पहले जो है पहाड़ ऐसा था, ये जो हिस्सा था वो बिल्कुल ढलवान, आप देखेंगे जब कोई उतरता है तो तेज़ हो जाता है, फिर जब ऊपर चढ़ते हैं तो तेज़ी कम हो जाती है, अब चूँकि पहाड़ का हिस्सा नहीं है, काट कर सब लेवल कर दिया गया है, तो जब उतरेंगे तो वही हिस्सा जो ग्रीन लाइट्स हैं वही हिस्सा है, वो बिल्कुल तेज़ दौड़ेंगे,
फिर वहाँ पहुँचकर फिर उसके ग्रीन लाइट्स ख़त्म होने के बाद फिर मामूल की चाल चलते हुए मरवा पर पहुँचेंगे। मरवा पर पहुँचकर फिर क़िबले की तरफ मुँह करके अल्लाहु अकबर 3 मरतबा, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क वलहुल हम्द वहुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु अंजज़ वअदहु, ये ज़िक्र करेंगे। फिर उसके बाद दुआ करेंगे, फिर ज़िक्र पढ़ेंगे, फिर दुआ करेंगे, फिर ज़िक्र पढ़ के फिर वहाँ से निकल जाएंगे। फिर वहाँ से निकल कर चलते हुए आएंगे ग्रीन लाइट्स जहाँ हैं वहाँ दौड़ेंगे, फिर उसके बाद सफ़ा की पहाड़ी पर पहुँच जाएंगे। तो ये दूसरा चक्कर हुआ, यानी सफ़ा से मरवा जाना एक चक्कर, फिर मरवा से सफ़ा आना दूसरा चक्कर, फिर जो है तीसरा, चौथा, पाँचवा और छठवां और सातवां जो है मरवा पर ख़त्म होगा। मरवा पर सातवां ख़त्म होगा, वहाँ जाकर आप ये अज़कार पढ़ेंगे, बस आपका ये सफ़ा, आपकी जो सही है वो मुकम्मल हो गई। और अगर सही के दौरान कुछ वज़ू टूट जाए तो आपको वज़ू करने की ज़रूरत नहीं है। जी जी, सही के दरमियान कोई दुआ है, वैसे रब्बे फिर और हम इन्नका अंतल अज़ुल अकरम, ये दुआ साबित है। इसके अलावा जो भी दुआ हो, जो भी अज़कार हो, कुरान मजीद की तिलावत हो, जो चाहे आप कर सकते हैं। नहीं नहीं, ज़िक्र जो है जो मैंने बताया, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह और ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु अंजज़ वअदहु, इसको ज़िक्र करते हैं। उसके बाद आप दुआ करेंगे, जो कुछ आप अपने लिए दुआ करेंगे, अपने बच्चों के लिए, उम्मत के लिए, फिर उसके बाद फिर ज़िक्र करेंगे, फिर दुआ करेंगे, फिर तीसरी मरतबा ज़िक्र करके निकल जाएंगे। तो ज़िक्र 3 मरतबा पढ़ेंगे, दुआ 2 मरतबा। जी हाँ, उनका सवाल ये है कि ग्रीन लाइट्स आते हैं तो हस्बैंड तो दौड़ के चले जाते हैं, लेडीज़ क्या करेंगे? वहाँ जाकर जहाँ ग्रीन लाइट्स ख़त्म होते हैं वहाँ इंतज़ार करें, आप इंतज़ार करें, तो उसके बाद वो भी जब मिल जाएंगे तो आप एक साथ चले जाएंगे। जी सवाल ये है कि सही में अगर वज़ू टूट जाए तो, जैसे मैंने कहा कि अगर वज़ू टूट जाए तो कोई हरज की बात नहीं है, बग़ैर वज़ू के भी आप सही कर सकते हैं। औरतों के लिए एहराम की हालत में औरतों के लिए निकाब का मतलब चेहरा खुला रखे, गैर मर्दों का गुजर हो तो सर के कपड़े से चेहरा ढांके, बस एहराम की हालत में। उम्रा ख़त्म होने के बाद नोस पीस सब कुछ पहन सकते हैं, हाथ में ग्लोव्स पहन सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। नॉर्मल शूज़ पहन सकते हैं, कोई मना नहीं है। जी जी हाँ, बिहेव हाथ पकड़ सकते, कोई बात नहीं, बस शहवत और ये चीज़ें मना हैं, फहश की बातें मना हैं, क्योंकि डर रहता है कि कहीं छूट जाएंगे, जाते जाने के बाद फौरी किसी के पास मोबाइल नहीं रहता और गुम होने का अंदेशा रहता है, तो साथ में पकड़ के साथ ही जाएंगे आएंगे, कोई हर्ज की बात नहीं है, बस ये कि शहवत और ये चीज़ें ना हो। जी सवाल ये है कि सफ़ा पे जो जिक्र किए थे हमने वही मरवा पर पढ़ेंगे? हाँ वही पढ़ेंगे, वही पढ़ेंगे, 2-3 मरतबा ज़िक्र पढ़ेंगे और दुआ जो है 2 मरतबा करने का मौका है। जी अब उनका सवाल ये है कि अहराम के कपड़े पहनने के बाद जो बेल्ट पहनते हैं क्या सिला हुआ हो सकता है? हाँ सिला हुआ हो सकता है, अहराम के कपड़े सिले हुए ना, मतलब ये है कि इंसानी ढांचे के मुताबिक सिला हुआ कपड़ा ना पहने, वरना आप अहराम में भी कुछ जेब वक्फ सिला सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है, या उसको भी जो है टाइट करने के लिए कुछ ये पिन वगैरह लगा सकते हैं या बेल्ट पहन सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। जी अब उसके बाद अहराम की चौथी बात रह गई है, वो है सर के बाल निकालना। अब उसके ताल्लुक से सर के बाल वैसे निकालना चाहिए या सर के बाल कम करना चाहिए? मर्दों के लिए ये है कि अगर हज के अय्याम ज़्यादा दूर हैं, तकरीबन 10-15-20 दिन हैं, तो सर पूरा मूंड लेना बेहतर है, और अगर बहुत ही करीब अय्याम हैं हज के तो सर के बाल कट कर लेना चाहिए, पूरे मूंडना नहीं चाहिए, कटिंग कर लेने चाहिए, ताकि हज में आप मुकम्मल तौर पर निकाल सकें। और औरतों को हर चोटी में से एक पोर बराबर बाल निकालना चाहिए, इतना बाल जो है हर चोटी में से निकाल दें, बस ये काम हो गया। ये चौथा काम करने के बाद आप उम्रे से मुकम्मल फारिग हो गए,
अब उसके बाद आप ना घर रूम जाएंगे, नहाएंगे धोएंगे और ना नॉर्मल लिबास जो पहनना है पहन लेंगे। अब कोई रुकावट और कोई पाबंदी नहीं है जो अहराम की हालत में थी, अहराम की हालत में जो पाबंदी है अब नहीं है। और अलबत्ता ये एक मसला है कि औरतों के लिए अगर उज़्र शरीह लायक हो जाए तो अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया कि इफ़ अली माए फ़ालुल हाज गैर अल्लाह ततूफ़ी बिलबईद, कि औरतों को वो सारे काम करने हैं जो हाजी करते हैं, तवाफ़ नहीं कर सकती हैं, तवाफ़ नहीं कर सकती हैं, तो लिहाजा उनको इंतज़ार करना होगा, उसके बाद जब वो पाक और साफ़ हो जाएंगे तो आएंगे तवाफ़ करेंगे, उस वक्त तक वो अहराम ही की हालत में रहेंगी, अहराम की सारी पाबंदियाँ उन पर लागू रहेगी। जी नहीं, उनका सवाल ये है कि सर के बाल मुंडवाना कहाँ है, कहीं भी आप कर सकते हैं, वहाँ भी हजाम शॉप हैं, कोई हरज की बात नहीं, या रूम में भी जाकर या किसी दूसरे साथी से भी आप जो है शेविंग मशीन ले और पूरे बाल निकलवा लिए, कोई ममानात नहीं है, बल ये कि बस ये कि सर के बाल निकालना चाहिए, तो बस ये है कि ये गैप अगर ज़्यादा हो तो सर के बाल मुकम्मल निकाल लें, और अगर गैप कम हो तो सर के बाल सिर्फ कटिंग कर लें काफ़ी है। जी हाँ, खुद भी निकाल सकते हैं लेकिन खून भी आ जाएगा साथ में तो खुद भी निकालना मुश्किल है। उनका सवाल ये है कि यहाँ से जाने से पहले हम सर के बाल निकाल सकते हैं, ज़रूरत क्या है, यहाँ से जाते हुए आपको कटिंग करके जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको वहाँ जाकर वो बाल निकालने हैं। अब बार लोगों को ये रहता है कि वहाँ जो है एक एक कटिंग पे 5 रियाल 10 रियाल लेते हैं, इंडिया के हिसाब से देखें तो 200-250 हो जाएंगे, उस हिसाब से यहाँ कम कर लेते हैं, ये सब चीज़ें नहीं सोचनी चाहिए। पैसा आप जब जा ही रहे हैं तो खर्च करना ही है आपको, तो उस हिसाब से यहीं सर मुंडवा लेते हैं और वहाँ जाकर सिर्फ जो है शेविंग मशीन ऊपर चला देते हैं, तो ये सब नहीं करना चाहिए। सुन्नत के मुताबिक ये रहना कि आप जैसे हैं वैसे ही रहें, हज से पहले भी वहाँ जाकर उम्रे की हालत में जैसे मैंने बताया वैसे कटिंग कर लें। तो आपको समझ में आ गया आपको? जी जी, तो ये उम्रे के मसाइल हैं, इस ताल्लुक़ से अगर किसी को कोई सवाल हो तो भी कर सकते हैं। जी हाँ, उनका एक सवाल ये है कि अगर उज़्र लायक हो जाए तो औरतों को तवाफ़ ही मना है सिर्फ, और अगर हज के अय्याम हो तो मीना मुज़दलिफ़ा अरफात में उसी हालत में वो रह सकती हैं, कोई हरज की बात नहीं है, तवाफ़ ही सिर्फ मना है। अल्लाह के रसूल ने आशा दिनों से फरमाया इफ़ अली कमाए फ़ालुल हाज, हाजी जितने काम करते हैं तुम वही वो तमाम काम करो, गैर अल्लाह ततूफ़ी बिलबैत, अलबत्ता तवाफ़ ना करो, सिर्फ तवाफ़ मना है, बाकी सब कुछ कर सकती हैं, उम्रा में भी वही है। अब ये सब पूछ सकते हैं कि क्या कोई ऐसी दवा हम ले सकते हैं जो उसको डिले कर दे, अगर कोई डॉक्टर्स बताते हैं कि उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है तो वो भी ले सकते हैं। शेख मशहूर हसन हफीज़ुल्लाह ने जिक्र किया है कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में किसी ने पूछा तो उन्होंने कुछ जड़ी बूटी बताई कि उसका पानी पीने से ये चीज़ डिले हो सकती हैं, तो कोई अगर साइड इफ़ेक्ट नहीं है तो उसको भी इस्तेमाल किया जा सकता है, कोई मना की बात नहीं है। जी हाँ हाँ, ऐसी औरतें उनका मीना में क़ियाम ही इबादत है, कुछ दूसरा काम करना नहीं है, बस ना अलबत्ता ज़िक्र और अज़कार पढ़ सकती हैं, कुरान मजीद की तिलावत हैं जो याद हैं वो पढ़ सकती हैं, बस वहाँ रहना खुद इबादत है, मुज़दलिफ़ा में रात गुजारना ही इबादत है, ये नहीं कहना कि हमको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस वहाँ रहना इबादत है, अरफा में क़ियाम इबादत है, रुकन है बल्कि, तो वहाँ रहना ही है बस, गैर अल्लाह ततूफ़ी बिलबैत, फिर तवाफ़ नहीं करना है बस, और जब पाक हो जाएंगे तो तब तवाफ़ कर लेंगे। नहीं, अगर चोटी एक हो तो बस इतना बाल निकालेंगे, अगर चोटियाँ एक से ज़ायद हों तो हर चोटी में से एक पोर बराबर बाल निकालना है, वरना हर बाल में से इतना बाल निकालना वो तो बहुत मुश्किल काम है। जी जी, उनका सवाल ये है कि उम्रा करने का कोई लिमिटेशन है क्या टाइम का? अब जो है मेरे ख्याल में कुछ ऐप्स हैं, तवक्कलना या उम्रतुना कोई ऐप्स है, उसमें जो है वो बता देते हैं कि 4 घंटे या 5 घंटे हैं, उस हिसाब से वहाँ हैं, वरना पहले कोई ऐसा टाइम नहीं रहता था, लोग ईशा के बाद जाते फजर के बाद आते थे, तो आप अपनी सहूलत के मुताबिक बग़ैर टाइम ज़ाय किए आप कर सकते हैं। कभी होता है कि इंसान तवाफ़ करने के बाद 7 चक्कर लगाने के बाद पैरों में दर्द शुरू हो जाता है, तो थक कर बैठ सकते हैं, कोई बात नहीं।
अगर बैठे बैठे सो भी गए तो सो भी गए, फिर सही करना है वो भी लंबा, बहुत लंबा रहता है सही करना भी, क्योंकि लोगों को चलने की आदत नहीं रहती है, वहाँ चलना तो पैर जो है सख्त हो जाते हैं, तो ज़रा आराम करके भी कर सकते हैं। हाँ, अगर नमाज़ का वक्त हो जाए तो जहाँ आप खड़े हैं वहाँ जगह महफूज कर लें, आगे पीछे होकर नमाज़ पढ़ लें, फिर वहीं से शुरू कर दें। हाँ, ये जो सीधा हाथ खुला ये बंद करना चाहिए जी। उनका सवाल, औरतों का एक सवाल ये है कि हज और उम्रे के दरमियान सर में तेल लगा सकते हैं। जी लगा सकते हैं, कोई मना नहीं है सर में लगाने, बल्कि मर्दों को लगाना मुस्तहब है, तो औरतें भी लगा सकती हैं, कोई हरज की बात नहीं है जी। सवाल ये है कि अगर औरत को उतरे शरीर लायक हो जाए हज के दौरान, तो नमाज़ तो नहीं पढ़ती, लेकिन क्या उसका कोई कफ़ारा है? कोई कफ़ारा नहीं है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हादा शैउन क़द कतबहु अल्लाहु अला बनाति आदम। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जब लोग मक्का पहुँचे थे तो उनको उज़्र लायक हो गया था, तो उसी हालत में रह गई। उसके बाद उमरा सब लोगों ने कर लिए, फिर हज के अयाम शुरू हो गए, हज के अयाम लोग हज के लिए निकल रहे थे तो वो रोने लगी, तो उन्होंने कहा क्या बात है? कहा कि लोग उम्रा भी कर लिया और मैं अभी तक ऐसे ही हूँ। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ये तो अल्लाह ने आदम की बेटियों पर लिख दिया है, तो लिहाजा इफ अली कमाए फालुल हाज। आपने फरमाया कि सारे काम जैसे करते हैं सारे हज हुज्जाज वैसे ही करो, बस तवाफ ना करो जी। वैसे अगर किसी को कोई सवाल भी हो तो मेरा फ़ोन नंबर नोट कर लें आप, या व्हाट्सएप के लिए वॉइस मैसेज भी भेज सकते हैं, या आप कभी कॉल भी कर सकते हैं, या वहाँ पहुँच कर भी कॉल करना चाहें कर सकते हैं इंशाल्लाह जी। 9945 9945307635। तो ये उम्रे का के मसाइल थे जो मैंने आपके सामने ज़िक्र किया है। तो मैं ज़िम्मेदारान मस्जिद और ख़ुसूसन शेख अज़हरुद्दीन उमरी नज़ीरी मदनी हफ़िज़हुल्लाह का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे ये शर्फ बख्शा कि मैं यहाँ आऊँ और चंद बातें आपके सामने ज़िक्र करूँ जी। उनका एक बेहतरीन सवाल ये आया है कि उम्रे पे उम्रा करते रहना कैसा है? अब देखिए सलफ जो साबित है, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा जब हज ख़त्म हो गया तो उनको एहसास हुआ कि लोग उम्रे भी किए और हज भी किए, मैंने सिर्फ हज किया है। तो उस वक्त आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को अल्लाह के रसूल ने उनके भाई से कहा कि तुम इनको मस्जिद आयशा जो आज बनी है तनईम वहाँ ले जाओ, उनको एक उम्रा करवा दो। चुनांचे उनके भाई अब्दुर्रहमान उनको लेकर गए और उम्रा करवा दिए, खुद अब्दुर्रहमान ने उम्रा नहीं किया। अगर किसी औरत के साथ ऐसा मसला पेश आ जाए तो उनको इजाज़त है, वरना आम मर्दों को ऐसा छोटा उम्रा करने की इजाज़त नहीं है। सलफ ने ऐसा कुछ नहीं किया है, और अगर करना ही हो तो हफ्ता 10 दिन के बाद बाहर मीकात में जाएं, वहाँ से अहराम बंद कराएं और फिर उम्रा करें, और जब तक वहाँ रहते हैं आप तवाफ़ करें, तवाफ़ करें, नफील तवाफ़ करें, नीचे के हिस्से में करना मौका मिले तो करें, वरना ऊपर आप जितना हो सके करेंगे। नहीं नहीं, तवाफ़ नफील हो तो सिर्फ तवाफ़ है, सही नहीं है जी। ठीक है ठीक है, इसी पर मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।